रुको रुको गाइस यार, तुम्हारे भी पीसी में अब आवाज़ आनी बंद हो गई है, साउंड। तो इसके लिए एक सिंपल सा मेथड है, वो मैं तुम्हें बता दे रहा हूँ। तुम्हें कुछ नहीं करना, अपने डिवाइस मैनेजर के अंदर जाना है। वैसे बेसिकली ड्राइवर्स की वजह से होता है, तो मैं ड्राइवर इंस्टॉल्स करने को नहीं कह रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ तुम सीधे डिवाइस मैनेजर में जाओ। उसमें जाने के बाद ऑडियो इनपुट आउटपुट में जाओगे तुम। उसमें तुम्हें जो तुम्हारा डिफ़ॉल्ट स्पीकर हो उसे लेना है, और तुम्हें फिर राइट क्लिक करना है। फिर उसके बाद तुम्हें इसे अनइंस्टॉल कर देना है। मैं तो अभी अनइंस्टॉल नहीं कर रहा, क्योंकि मेरा तो सही चल रहा है। तो इस अनइंस्टॉल करने के बाद यार तुम्हें यहाँ से अपने पीसी को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। इसके बाद यार तुम्हारी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी, कोई भी इशू नहीं आएगा। ये बात मैं गारंटी से कह सकता हूँ, 90% लोगों की मैं तो कोई इशू नहीं आने वाला है। तो अगर यार वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए गुड बाय।